हेलो एंड वेलकम बैक टू द व्लॉग गाइस। तो अ न्यू डे एंड अ न्यू कार। तो जैसे कि आपको पता है कि जब भी हम कोई गाड़ी का रिव्यू या कुछ डालते हैं तो लोगों के सजेशन आने शुरू हो जाते हैं। तो टेस्ला का जैसे ये वीडियो डाला, बहुत लोगों के हमको डायरेक्ट मैसेज आए कि आप वॉल्वो की गाड़ी के बारे में क्यों नहीं डालते। आज लकीली हम दुबई से रिटर्न आने के बाद में हमको पता चला कि वॉल्वो XC40 रिचार्ज पुणे में टेस्ट ड्राइव के लिए आया है। तो वी कम हियर टू द वॉल्वो शोरूम and we'll show you the car in a second. Alright guys, this is the all new Volvo XC40 और ये यहाँ पर पुणे में 3 दिन के टेस्ट ड्राइव के लिए यहाँ पे अवेलेबल है वॉल्वो शोरूम पे। तो इफ़ यू आर फ्रॉम पुणे एंड यू वांट टू ट्राई दिस ब्यूटी आउट, यू हैव टू गेट इन टच ऑन दिस नंबर और आप अपना टेस्ट ड्राइव बुक कर सकते हो यहाँ पे। सो लेट्स टेक अ वॉक अराउंड गाइज। द कार लुक्स अमेजिंग। XC40 एनी विच वेज हैज़ ऑलवेज बिन मेरी ऑल टाइम फेवरेट कार एंड उसका ही एग्जैक्ट इलेक्ट्रिक वर्जन आ गया है। दैट इज़ द बिग डील एंड लुक एट दिस ब्यूटी। द ग्रिल इज चेंज फॉर श्योर, इलेक्ट्रिक है तो चेंज होना ही है। लाइट्स लुक सुपर मीन गाइस, लुक हाउ अमेजिंग दिस लुक्स यार। आई एम लिटरली इन लव विद द कार। द साइज इज़ ऑल्सो परफेक्ट। वेल एज आई सेड, फ्रंट ग्रिल नहीं है, EV है तो ज़रूरत नहीं है हमें उसकी। बट देयर इज़ अ स्मॉल वेंटिलेशन के लिए स्मॉल गैप हियर, छोटा सा ग्रिल एक दिया हुआ है। आई गेस बैटरी कूलिंग वगैरह और मोटर कूलिंग के लिए होगा। एंड देयर अ कैमरा हियर, 360 डिग्री है। वी कैन इवन सी रेयर मिरर्स पे भी, वहाँ पे एक कॉर्नर में कैमरा लगा हुआ है यहाँ पे। तो दैट इज़ देयर एंड यू कैन सी देयर अ सेंसर इन द सेंटर ऑन टॉप हियर विच इज़ दैट इज़ बेसिकली जो ADAS सिस्टम्स हैं उसके लिए है। Looks stunning from the side. The tires are amazing. R19 है with disc brakes on all tires and great alloys. ये अपना चार्जिंग कनेक्टर के लिए। Let's open it. Push and pop है। The small light here. CCS2 and Type 2 charger. ये I guess is to lock and unlock the plug probably. Looks equally stunning from the back. So XC40 जिनको नहीं पता, XC40 IC वर्जन में ऑलरेडी है एंड दिस इज़ द इलेक्ट्रिक वर्जन ऑफ दैट कार। तो जैसे नेक्सॉन में उन्होंने किया है कि नेक्सॉन IC को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करके एक ऑप्शन डाल दिया, वैसे ही सेम XC40 के साथ इन्होंने किया है। और टॉकिंग अबाउट द ग्राउंड क्लियरेंस गाइज, इफ़ यू कैन सी ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ा सा कम है। लाइक 176 mm इज़ द ग्राउंड क्लियरेंस हियर एंड 211 इज़ इन दी रेगुलर XC40 का 211 तक जाता है। तो उस रीज़न से गाड़ी का रिम का साइज़ यहाँ पे 19 इंचेस है, उसको बढ़ा दिया है उन्होंने सो दैट टू लेवल इट आउट। तो एंड द रीज़न एज यू नो ग्राउंड क्लियरेंस कम इसलिए क्योंकि बैटरी नीचे आ गया है यहाँ पे। सो दैट्स वाई द ग्राउंड क्लियरेंस इज़ लेस। ऑल्सो विच वी गॉट टू नो इज़ के यहाँ पे इसका जो फ्रेम है दैट इज़ मेड ऑफ बोरॉन स्टील विच इज़ बेसिकली used in airplanes. So probably one of the only few brands in the world that is using that in the car. And as you know, Volvo safety wise is one of the best. Like even I don't know, छोटा सा fact है कि seat belt is Volvo's invention and which has been given for free to all the other companies to use. तो उन्होंने उसको पेटेंट करके अपने पास ब्लॉक नहीं किया है, उन्होंने सबके लिए यूज़ करने के लिए छोड़ दिया है। So that's one amazing thing. And Volvo, the car has 7 airbags. So you can vouch for the safety of yourself and the people with you in the car. Now let's open the boot. One main thing is the sensors in the bottom that help you open it. And it opens the boot.
एंड यू वांट टू क्लोज इट, समझो आपके हाथ में सामान है, आपने सामान रख दिया एंड यू वांट टू क्लोज इट, तो आपको सिर्फ वापस से यहाँ पे किक करना है एंड इट विल क्लोज। किक नहीं मारना है, बेसिकली सेंसर नीचे उसको भी एक्टिवेट करना है। तो 420 लीटर्स है द बूट स्पेस एंड ड्रॉप डाउन सीट्स आर देयर, दोनों के दोनों 60-40 स्प्लिट होता है एंड फ्लैट स्प्लिट है, थोड़ी देर में आपको दिखा देता हूँ वो भी। टायर यहाँ पे है स्पेयर टायर, बट देन नेचुरली अगर आपको नहीं चाहिए या कुछ ज़्यादा बैगेज है आप इसको साइड में रख सकते हो। वन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग दैट आई फाउंड इज़ द चार्जर, द पोर्टेबल चार्जर दैट दे आर गिविंग गाइज, समथिंग डिफरेंट। अभी तक हमने इतने सारे ब्रांड्स देख लिए, ये पहली बार ऐसा पोर्टेबल चार्जर हमने देखा है। इट्स लाइक अ स्मॉल सिलेंड्रिकल ट्यूब दैट दे मेड एंड नेचुरली टाइप 2 चार्जर है। So this is the portable charger which is included with the car. So they give you 11 kilowatt AC fast charger, we call it a OBC charger, for free along with this travel charger. तो travel charger के साथ में एक fast charger 11 kilowatt hour का fast charger जो घर पे setup होता है वो भी आपको मिलता है। तो boot को close करने के लिए यहाँ पे बटन भी दिया है इन्होंने, so there are many different ways to close it. So this is a 11 kilowatt hour charger which I was talking about. एंड हमारा फेवरेट ABB ब्रांड का है। तो नाउ टाइम टू ओपन द कार। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, अगर आपके जेब में चाबी है तो आप डायरेक्टली इसको खींच के आप ओपन कर सकते हो। सो नॉट रिक्वायर्ड टू प्रेस एनी सेंसर्स। देयर इज ऑल्सो टच सेंसर्स हियर विद नॉट बटन वगैरह नहीं दिया है, देयर आर टच सेंसर हियर इफ यू कैन सी। तो यू जस्ट सिंपली टैप हियर टू लॉक द कार नाउ, द कार लॉक्स। So that's cool and the sensors are on both the sides, the driver side and pillion side. तो आपको दूसरी तरफ से भी अगर ओपन करना है आप कर सकते हो। And also on the back seats, so you can open the car from all sides. Like I can even open it from here. Let's start with the back seat now. Like good leg space. अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ। Driver side is decently adjusted here, and I still have enough leg room. And panoramic sunroof is there. AC vents are here, there's a charging socket here with 2 USB-C ports, that's cool. Charging vent here. Decent room for 4 people in the car, मतलब पांचवा कोई बीच में बच्चा टाइप आ सकता है क्योंकि ये हम थोड़ा ज़्यादा ऊपर है, but then nice and spacious thing and armrest भी है with cup holders. Soft touch lights here and coat hanger. Nice and roomy, the panoramic sunroof makes it look more roomy. एंड हेडरूम भी बहुत अच्छा है, मतलब मैं पीछे एकदम कंफर्टेबली बैठा हूँ अभी, मैं एकदम कंफर्टेबली। इफ यू कैन सी द हेडरूम इज़ गुड बिकॉज ऑफ द पैनोरामिक सनरूफ, थोड़ा सा ज़्यादा रूमीनेस और एयरीनेस आ जाता है कैबिन में। द विंडोज ऑल्सो इफ यू कैन सी, विंडोज आर ऑल्सो नाइस एंड डिसेंट साइज, मतलब ओवरऑल द कैबिन लुक्स वेरी रूमी एंड वेरी स्पेशियस एंड फील्स ऑल्सो वेरी कंफर्टेबल। उतरते उतरते मैंने नोटिस किया कि देयर इज स्पेस हियर टू कीप सम स्टफ, but there's a holder, bottle holder and all here on the side of the seat also, which is very cool. Very rarely we can see that. And the split that I was talking about, it drops down totally and it's a flat bed. Like आपको कोई सामान रखना है तो उसमें दिक्कत नहीं आती, नहीं तो थोड़ा सा इंक्लाइन रहता है तभी प्रॉब्लम होता है। One interesting thing that I saw कि ये बटन दबाते इसने ये हेडरेस्ट गिरा दिया है। So I'll do that again if you see. As soon as I press this button वो हेडरेस्ट गिरा देता है so that it goes flat down. नहीं तो ये क्या फ्रंट सीट में वो अटकता है तो इसके लिए सीट्स थोड़े से इंक्लाइंड रहते हैं। Now the main part, the driver's seat, the most important seat and my favorite seat. Let's talk about the driver's seat. तो electronically adjusted seats है, if you can see everything can be adjusted here. आप बैक रेस्ट हिला सकते हो, सीट को आगे पीछे कर सकते हो and you can even adjust the lumbar support here and you can say memory for 2 drivers. तो 2 लोगों का सेटिंग आप सेट करके रख सकते हो, आपको जस्ट बटन प्रेस करना है एंड सीट ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा। पावर विंडोज़ का ऑप्शन है, योर रेयर व्यूज़ को एडजस्ट करने के ऑप्शंस यहाँ पर है। अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग अबाउट द सीट हियर गाइस, विच इज़ ओनली इन द XC40 रिचार्ज, जैसे ही आप सीट पे बैठते हो गाड़ी ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है, उसमें प्रेशर सेंसर है और गाड़ी जैसे सीट से उतरोगे गाड़ी ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है। तो दैट्स प्रीटी कूल। ये सेमी लेदर है, दिस इज़ गोना बी चेंजिंग सून, वी हर्ड इन द प्रोडक्शन मॉडल एंड दिस इज़ ब्रीदेबल फैब्रिक दैट देव पुट, लुक्स रियली नाइस एंड कंफर्टेबल एंड दे क्लेम के ये सीट पे बैठने से आपको पसीना, बैक पे पसीना थोड़ा कम आता है बिकॉज ऑफ द मटेरियल ऑफ द सीट। दैट्स इंटरेस्टिंग। एंड फॉर अंडर थाई सपोर्ट वी हैव
extra room guys. That's super cool. And हमारे काम की चीज़ हर्मन कार्डन का स्पीकर सेटअप है, 11 स्पीकर सेटअप in the car. We'll get to the infotainment system soon. So let's sit in the car now. And as you can see मेरे बैठते ही गाड़ी स्टार्ट हो गई है. तो we are inside the car and as I told you गाड़ी में बैठते ही उसने AC ऑन कर दिया है and गाड़ी almost on है. Not everything is on out here. And before we start doing anything else, first thing first, there's a wireless charger here and enough space to basically keep more stuff here guys, besides putting your phone here for charging. And यहाँ पे दो USB-C inputs, दो USB-C ports भी दिए हुए हैं for you to charge, so that's also super cool. And it has wireless Apple CarPlay and Android Auto, so that is also sorted. And the system has a built-in Google Maps, so that's one thing super sorted. Car comes with its own Airtel network, तो आपको अगले 3 से 4 साल का सब्सक्रिप्शन इसमें एडेड है, तो आपको उसको रिचार्ज करने की ज़रूरत नहीं 1 साल के बाद में. एंड नेचुरली द कार कम्स विद वेरी कनेक्टेड features like from the app you can start the car, pre-cool the car, preheat the car, and even like lock unlock the car and all remotely. Even check the battery percentage, and if it's slow charging तो वो कितना चार्ज हो गया वो भी आप चेक कर सकते हो. So everything is here. Manual home button here. You can connect your phone, and two zone ACs are there, so the controls are also here. You can see the controls are also here, the levels and everything, and 2 zones are there. तो आप दोनों जोन का इक्वली सेट कर सकते हो अपने हिसाब से. So there's a auto dimming DRVM, and you can see here the lights and the SOS button. कुछ प्रॉब्लम है तो आप उसको प्रेस करेंगे, वॉल्वो इंडिया को वो कनेक्ट कर देगा आपको असिस्ट करने के लिए, RSA या कुछ भी आपको चाहिए. वन सुपर कूल थिंग नोटिस, देयर इज अ राउंड रेनबो नेक्स्ट टू द सन ऑन टॉप, एंड दैट्स नोटिस्ड only because of the panoramic sunroof of the car. That's super cool guys. So basic cup holders are here. Something interesting, छोटा सा trash can भी उन्होंने दिया है which is removable, and enough glove box, अच्छा depth दिया है glove box के लिए with the armrest. More multimedia features in the car guys. आप इसको swipe करोगे तो आपके पास YouTube Music and Spotify वगैरह built in है. आपको उसको Android Auto या कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, गाड़ी के अंदर इंस्टॉल्ड है इसके infotainment system है. दैट इज़ सुपर अमेजिंग. एंड ये मेजर सबसे बड़ा यूजेज वाला चीज़ है जो आपको गाड़ी का एस्टिमेटेड रेंज कितना अभी आपका ट्रिप का हुआ है, एंड ऑल दैट कंजम्पशन, वाटर कंजम्पशन क्या चल रहा है, ऑल दिस डिटेल्स आर हियर. आपका क्लाइमेट कंट्रोल, ड्राइविंग स्टाइल, स्पीड क्या है, एवरेज आपका एनर्जी यूजेज कैसा हो रहा है. तो यहाँ पे अभी आप जैसे देख सकते हो कि क्लाइमेट कंट्रोल इज़ यूजिंग द मैक्सिमम एनर्जी राइट नाउ, इज शोइंग. That's super cool. Another thing I liked is there are also physical touch buttons besides the commands that you can give from inside the car, like for the AC and all. There are even emergency or you can say shortcuts, physical buttons to operate the multimedia and the defoggers and even the emergency lights and everything. Another interesting thing is the instrument cluster. There is no power on button, power off button. जैसे मैंने आपको बोला गाड़ी में बैठते ही वो चालू हो जाती है गाड़ी अपने आप. मेरे को सिर्फ यहाँ से गाड़ी को D पे डालना है, and you see it automatically turns on everything for me. Right now हमने किसी ने भी सीट बेल्ट नहीं डाला है तो वो उधर वार्निंग दिखा रहा है रेड में. एंड द मैप इज़ हियर, सो आपका गूगल मैप जो है वो यहाँ पे मिरर हो रहा है, तो यू डोंट हैव टू लुक लेफ्ट एंड राइट. प्लस इट इज़ ऑल्सो शोइंग द स्पीड लिमिट्स एंड ऑल इन द एरिया, नाइसली डिटेल्ड. इवन पीछे जो हमारे साथ में फ्रेंड हैं उन्होंने सीट बेल्ट नहीं डाला है, उसका भी दिखा रहा है. टेम्परेचर इज़ हियर, द स्पीडोमीटर, एंड naturally on the right side is the meter to show your battery consumption and how much region you're doing. All that detail comes on the right hand side, so that is there. And you can see the status of your drive mode है, neutral है, reverse है, क्या है. So now say suppose I'm going to reverse and the 360 camera is in action right now. Nice detailed guidelines के साथ में आ रहा है. You can see it is changing the lines according to my steering wheel. Guided है, and it is also showing on the sides, which is very rare. And you can select the cameras, मतलब आपको फ्रंट व्यू देखना है, बैक व्यू देखना है, वो भी आप आराम से सिलेक्ट कर सकते हो. साइड में आपको देखना है तो all that features are also there. And multiple parking sensors, ताकि स्पेशली टेस्ट ड्राइव का गाड़ी स्क्रैच ना हो कहीं से भी. तो देखते हैं इसके बोनट, या तो पॉपुलरली नोन एज फ्रंक इन इलेक्ट्रिक कार्स में क्या है. तो यहाँ ऑन द राइट हैंड साइड दे गिवन द बटन टू ओपन इट, एंड
there's literally nothing. We have an extra space. It's a proper frunk. 50 liters का स्पेस है आपके पास, गुड इनफ टू प्लेस योर चार्जर और एनीथिंग एक्स्ट्रा आपके बैकपैक्स या कुछ आपको रखना है वो सब रखने के लिए. वाइपर फ्लूइड डालने का स्पॉट दिया हुआ है यहाँ पे. सो बेसिकली देयर इज नथिंग टू सी हियर बिसाइड्स देयर इज अ एक्स्ट्रा स्टोरेज स्पेस, द फ्रंक दैट दे कॉल. So there is something interesting that I saw after opening the trunk here. बोनट खोलने पे देखा कि there is a thing called air woofer technology here. तो बेसिकली ये आपके स्पीड के हिसाब से और कितना बाहर से आपका विंड रेजिस्टेंस आ रहा है उसके हिसाब से आपके साउंड को अंदर ट्यून करता है, ताकि आपको वो अंदर फील ना हो और आपका साउंड को वो इफेक्ट नहीं करे. जो भी गाना सुन रहे हो वो ऑप्टिमल क्वालिटी में बज रहा है. तो गाइज ये बेसिक वॉक अराउंड था गाड़ी का. देयर आर मेनी मोर फीचर्स इन द कार दैट वी स्टिल हैव टू कवर. जैसे कार हैज़ दी ऑटोनोमस ड्राइविंग फीचर्स आर देयर, प्लस द क्रूज कंट्रोल एंड लॉट ऑफ अदर फीचर्स, सेफ्टी फीचर्स इन द कार बेसिकली जो गाड़ी में है, जो अलग से एक हम उसके फीचर्स का ड्राइव रिव्यू भी अभी डालेंगे. तो डोंट फॉरगेट टू वॉच द नेक्स्ट वीडियो. आई एंड दिस वीडियो हियर क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है. आई एंड दिस वीडियो एंड विल डू द ड्राइव रिव्यू इन द नेक्स्ट वन, एंड इफ दे अलाउ विल डू अ रेंज टेस्ट ऑल्सो ऑन द car. So for more, just keep following, subscribe, like, and I'll see you in the next one, guys.